अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, मैं हूँ सारा अली और आज मैं बनाने जा रही हूँ पंजीरी। इसको पंजीरी भी कहते हैं और इसको ड्राई फ्रूट का हलवा भी कहते हैं, कुछ लोग सूजी का हलवा भी कहते हैं। तो ये बहुत ही ताकतवर होता है, प्लीज़ ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इंग्रेडिएंट्स बताने से पहले बताती चलूँ, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और चले सही है, मैं आपको बताने चलती हूँ। ये देखिए, मैंने इस पर नारियल लिया है। ये नारियल है इतना बड़ा, मैंने ये पीस में स्लाइसेस में काट लिया है, ठीक है। और ये है, ये 100 ग्राम है किशमिश, 50 ग्राम है पिस्ते। ये मैंने इसको कूट लिया है इसको, ठीक है। और बादाम को भी मैंने इसे कूट लिया है, ये 100 ग्राम है बादाम, ठीक है। और ये है चारों मगज़, ये 50 ग्राम है, ठीक है। और ये गोल मखाने हैं, ये जितना आप यूज़ करना चाहें, गर्म होते हैं ये भी और गोंद भी। तो ये मैंने 2 बाउल भर के लिए हैं, ठीक है। और ये गोंद है, ये मैंने 1 बाउल लिया है भर के, ये आप चाहें कम भी कर सकते हैं, ठीक है। 1 किलो मैंने सूजी ली है, इसको छान लिया मैंने। 1 किलो ही मैंने शुगर ली है, जिसको मैंने पीस लिया है बारीक, ठीक है। इलायची पाउडर है, 5 से 6 इलायची हैं, जिसको मैंने पीस लिया इसको, और इस तरह पाउडर फॉर्म में होगी है, ठीक है। आप असली घी भी यूज़ कर सकते हैं और देसी घी भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने नॉर्मल जो घी होता है वो यूज़ कर रही हूँ। इन सबको मुझे उसमें फ्राई करना होगा, ठीक है। चलें हम स्टार्ट करते हैं। अब मैं इसको रोस्ट करूँगी। जो मैंने सारे ड्राई फ्रूट्स हैं, ड्राई फ्रूट को रोस्ट करने से पहले मैं आपको एक बात बताती चलूँ कि हम अमूमन कढ़ाई होती है, उसमें हम कुछ भी स्पाइसी चीज़ भी हम लोग फ्राई कर रहे होते हैं, जिसकी इसके अंदर स्मेल होती है। अगर हम मतलब ये मीठी चीज़ बनाते हैं तो वो ये होता है कि अक्सर टेस्ट आता है कि मिर्चों का टेस्ट आ रहा होता है, तो वो नहीं आना चाहिए। उससे पहले आप ये करें, ऐसे ही जैसे आपने कढ़ाई ली है, इसके अंदर पानी डाल दें। पानी डालने के बाद थोड़ी सी चीनी ऐड करते हैं इसके अंदर, चीनी ऐड कर दें। जब पानी पक जाए तो इसको फेंक दें। फिर उसके बाद आप इसके अंदर बनाएं तो इंशाल्लाह आप इसमें ले लें, या आप कोई भी पतीली वगैरह यूज़ करती हैं, जो भी जिस चीज़ में भी आपने मीठा बनाना है, अगर आपने उसके अंदर कोई स्पाइसी चीज़ बनाई है तो ठीक है, वरना तो आप ऐसे यूज़ कर सकते हैं इसको। फिर आप ऐसे यूज़ करेंगे। अब मैंने इसको पहले से ही मैंने इसके अंदर अक्सर फ़िश भी फ्राई करती हूँ, स्पाइसी चीज़ भी बनाती हूँ मैं, तो इसलिए मैं इसके अंदर जो है ना, मैंने पानी डाल के थोड़ी सी चीनी ऐड कर दी थी, तो इसको मैंने पका के रख लिया। अब मैं इसके अंदर घी डालूँगी 2 टेबल स्पून, और रोस्ट के अंदर मैं रोस्ट करना स्टार्ट कर रही हूँ। ये 2 टेबल स्पून मैं इसके अंदर घी डालूँगी, ठीक है। जब थोड़ा सा मेल्ट हो जाएगा तो फिर मैं हर चीज़ को ना 2 से 3 टेबल स्पून में मैं रोस्ट करूँगी, ठीक है। उसके अंदर मैं ये गोल मखाने हैं जो फ्राई कर रही हूँ। हमने ना इसको गोल्डन ब्राउन करना है, ना हमने कुछ करना है इसको ना, ये कोई फ्राई डीप फ्राई थोड़ी कर रहे हैं इसको, ठीक है। ये देखें, इसके अंदर जो घी मैंने ऐड किया था वो देखें बिल्कुल चला गया, ठीक है। इसके बस इसका मकसद है, इसके अंदर हमने घी को डालना है, ठीक है। अब इस तरह मैं निकाल दूँगी इसको। दोबारा मैं इसके अंदर फिर 2 टेबल स्पून डालूँगी, ठीक है। मेल्ट हो जाएगा, मेल्ट होगा तो इसके अंदर फिर मैं गोंद ऐड करूँगी। अब मैं इसके अंदर ये गोंद ऐड कर दूँगी, ठीक है। अब इसको रोस्ट करूँगी। ठीक है, ये देखें, ये इस तरह फूलने लग गया। जब ये पूरे फूल जाएंगे तो फिर हम इसको निकाल लेंगे, ठीक है। देखिए इस तरह फूल गए। अब बस मैं इसको निकाल दूँगी, ठीक है। ये देखें,
फूल गए। अब दोबारा 2 टेबल स्पून मैं घी ऐड करूँगी इसके अंदर, ठीक है। उसके बाद फिर मैं ये चारों मगज़ जो है ना, इस तरह में ये इसको रोस्ट करूँगी। घी ऐड कर लिया इसके अंदर, हमने इसके अंदर खोपरे को रोस्ट कर लिया। आप सोच रहे होंगे मैं अलग अलग करके कर रही हूँ, मैं इस वजह से कर रही हूँ अलग अलग कि कुछ चीज़ें बहुत जल्दी हो जाती हैं और कुछ चीज़ें नहीं, टाइम लगती हैं। जैसे गोंद को मैंने जब रोस्ट किया था तो उसमें थोड़ा टाइम लगा था, क्योंकि वो जब तक फूलता नहीं है जब तक हम नहीं निकालते उसको। बाकी सब चीज़ों में सिर्फ हमें जो घी है वो अंदर डालना है बस इनके। भी थोड़ी देर करना है बस सिर्फ, ठीक है, और फिर निकाल लेंगे। अब इसके अंदर मैं किशमिश का यूज़ करूँगी, ठीक है। अब इसके अंदर मैं लास्ट में बादाम पिस्ते जो है ना वो रोस्ट कर दूँगी, इसको दोनों को साथ कर दूँगी, ठीक है। इनको मुझे ज़्यादा देर तो नहीं करना, बस ये इस तरह हो जाएंगे थोड़े से गरम, फिर मैं इसको निकाल दूँगी बस, ठीक है। इस तरह से बस रोस्ट कर। अब इसके अंदर मैं ये सूजी है वो ऐड करूँगी। मैंने 1 कप जो है, मग नहीं 1 कप दरमियाना साइज़ का ना, वो मैंने भर के इसके अंदर घी डाला है, ठीक है। और इसके अंदर मैं 1 किलो सूजी ऐड करूँगी, ठीक है। इसको मैं रोस्ट करूँगी, इसको मुझे गोल्डन ब्राउन करना है, ठीक है। दिखाती हूँ सूजी, इसको गोल्डन ब्राउन कर रही हूँ। ये गोल्डन ब्राउन होगी ना, ठीक है। और एहतियात करिएगा इसकी कि आप जो है ना ये चम्मच चलाते रहें, ये नहीं कि आप जो है ना इसको चूल्हे पर रख के और कहीं काम करने चले गए, नहीं ऐसा नहीं करिएगा, क्योंकि ये नीचे से लग जाएगी। जब तक ये गोल्डन ब्राउन नहीं होती इसको आपने इसी तरह हर जगह से इसको यूँ इस तरह चम्मच चलाना है इसके अंदर। और अगर आपको थोड़ा बहुत महसूस हो कि इसके अंदर घी कम लग रहा है तो आप और ऐड कर दीजिएगा इसके अंदर, ठीक है। मुझे इसके अंदर थोड़ा सा मुझे कम महसूस हो रहा है, तो मैं इसके अंदर 1 से 2 टेबल स्पून और ऐड कर दूँगी घी, ठीक है। ये मैंने लेकिन रोस्ट कर लिया इसको, ये इस तरह हो जाएगी ना। फिर इसके अंदर हम इस जो चीज़ें हमने रोस्ट की वो डालेंगे इसके अंदर, ठीक है। गोल्डन ब्राउन होगी, इसको हम इसके अंदर फिर ऐड करते हैं। इसके अंदर मैंने जो रोस्ट की हैं चीज़ें वो मैं ऐड करूँगी, ठीक है। अब ये सूजी के अंदर मैंने जो रोस्ट की ना चीज़ें सब ऐड करती हूँ। गोल मखाने डाल के ऐड करती हूँ, मिक्स कर दूँगी। इसके अंदर फिर मैं चीनी ऐड करूँगी। फ्लेम मैंने ऑफ कर दी। इसके अंदर है ना मैंने गोंद को ना इस तरह से कूट लिया था चॉपर में, आप पीस सकते हैं, मैंने तो कूटा है इसको, ठीक है। आप ये इस तरह ऐड कर देंगे इसके अंदर, ये पूरा, ठीक है। इसको मिक्स कर लेंगे। इसके अंदर थोड़ा सा इलायची पाउडर ऐड करते हैं, लास्ट में चीनी ऐड करते हैं, जो मैंने पीस के रखी थी वो ऐड करते हैं, ठीक है। 1 किलो चीनी। इसको मिक्स करने के बाद फिर आप आराम से खाएं। लास्ट पंजीरी रेडी है, ये मैंने ऊपर गार्निश की है पिस्ते बादाम और ये गोल मखाने और किशमिश। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। प्लीज़ ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा।
अल्लाह हाफिज़।